सीटी बजने की आवाज़ आप सुनते हैं, लेकिन ये जो आवाज़ है आपके साथ जो लोग बैठे हुए हैं उनमें से किसी को सुनाई नहीं दे रहा है। ये जो आवाज़ है आपके कान के अंदर से आपको सुनाई दे रही है। इसके साथ साथ आपके कान में भारीपन भी रहता है, तो इसका मतलब यही है कि आपके कान में किसी भी तरह की बीमारी है एंड इसे मेडिकल टर्म में हम टिनिटस कहते हैं। यस, जो टिनिटस होती है ये एक तरह की कान की बीमारी होती है। इस कैसे आप लोग, मैं हूँ डॉक्टर कंचन। तो इस आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आपके कान में अगर भारीपन रहता है, सीटी बजने की आवाज़ें आती हैं, इसके क्या लक्षण होते हैं, किन कारणों की वजह से होता है, साथ ही साथ इसका क्या इलाज होता है, ये सारी ही चीज़ें आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं या फिर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए। इससे मेरे जो भी नए वीडियो आएंगे उनका नोटिफिकेशन आपको मिल पाएगा। सबसे पहले हम इसके लक्षण को जान लेते हैं कि कौन कौन से लक्षण हमें महसूस होते हैं। अगर आपको टिनिटस की प्रॉब्लम है तो इसमें आपके कान में आवाज़ आती है, अलग अलग तरह की आवाज़ आती है, जैसे कि घंटी बजने की आवाज़ हो गई, सीटी बजने की आवाज़ें हो जाती हैं। बहुत सारे लोगों को पत्तों की आवाज़ें आती हैं, जैसे हवा चलता है उसकी आवाज़ आती है, या फिर ट्रेन की आवाज़ें आती हैं, पानी की आवाज़ आती है। बहुत अलग तरह तरह के साउंड जो होते हैं कान के अंदर आपको महसूस होता है। साथ ही साथ कई जो आपका कान है उसमें आपको भारीपन सा महसूस होता है, आपको सुनने में प्रॉब्लम होती है, आप अच्छे से सुन नहीं पाते, हियरिंग की प्रॉब्लम होती है, चिड़चिड़ापन रहता है। इसके साथ साथ आपके सिर में दर्द यानी कि हेडेक भी रहती है। अक्सर देखा गया है कि जिन लोगों को टिनिटस की प्रॉब्लम्स रहती हैं, कान में इस तरह के सारे लक्षण दिखते हैं, तो अगर कोई ऑफिस वर्क कर रहा है तो वो अपने अच्छे से ऑफिस वर्क भी नहीं कर पाते हैं, या फिर घर के काम हैं, लेडीज़ हैं या फिर जेंट्स हैं जो भी हैं, तो वो घर के काम भी अच्छे से नहीं कर पाते, कंसंट्रेशन अच्छे से नहीं बन पाते, क्योंकि आपका जो ध्यान होता है अपने कान की तरफ बटा होता है, वो अच्छे से ध्यान नहीं दे पाते हैं। इसकी वजह से कंसंट्रेशन जो है अच्छे से नहीं हो पाती है। तो अपने कान में इस तरह के लक्षण महसूस हो रहे हैं तो ऐसे कंडीशन में आपको देर नहीं करनी चाहिए, लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए, तुरंत ही इसका ट्रीटमेंट इलाज जो है वो करवा लेना चाहिए। ये बहुत ही ज़रूरी है। चलिए अब हम इसके कारण को समझ लेते हैं कि आखिर किन कारणों की वजह से ये होता है। हमें प्रॉब्लम तो हो रही है, बट ये भी जानना जरूरी है कि किन कारणों की वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है। तो अब चलिए अब इसके कारण को समझते हैं, फिर इसके बाद हम इसके इलाज को जानेंगे कि क्या क्या इलाज हम इसके लिए कर सकते हैं। अगर आपके कान में इन्फेक्शन हो गया है, चाहे वो फंगल इन्फेक्शन हो या फिर किसी भी तरह के जो मिडिल ईयर होती है, अगर कान में आपके इन्फेक्शन है तो इन्फेक्शन की वजह से भी कान में भारीपन हो जाता है, सीटी बजने जैसी आवाज़ें होती है। जो भी लक्षण मैंने अभी आपसे शेयर किया वो सारे लक्षण आपको हो सकते हैं। दूसरा होता है कि अगर आपके कान में मैल जम जाए, अगर आपके कान में मैल जमा हुआ है तो मैल जमने की वजह से भी ये जो लक्षण है आपको दिखते हैं, कान में आपके भारीपन होता है, सीटी जैसी आवाज़ें भी आने लगती है। साथ ही साथ अगर गाइस आपको सर्दी जुकाम हो रखा है तो सर्दी जुकाम की वजह से भी जो हमारे कान है वो भारी से भारी हो जाते हैं और उसमें सीटी बजने जैसी आवाज़ें भी आने लगती है। एनीमिया, जिनमें खून की कमी हो, खून की कमी की वजह से भी ये प्रॉब्लम होता है। ईयर ट्रॉमा की वजह से भी होता है, अगर आपके कान में किसी तरीके से चोट आ जाए तो उस कारण से भी आपको सुनने में परेशानी आती है। हेड इंजरीज, अगर आपके सर में भी चोट आता है उससे भी जो हमारे कान होते हैं वो अफेक्टेड होते हैं। एंड जो सुनने की जो परेशानी होती है, फिर ये सीटी बजना जैसे या फिर घंटी बजना जैसी जो प्रॉब्लम होती है, एज के अकॉर्डिंग भी होता है जी, खासकर ओल्डर एज में होता है, जो लोग बूढ़े होते जाते हैं उनमें ये परेशानी होती है। नेक्स्ट होता है कि इसकी बहुत सारे लोगों को आदतें होती हैं कि कान में ईयरफोन या हेडफोन लगा के पूरे पूरे दिन रहना, किसी से चैटिंग करना या फिर लाउड म्यूजिक सुनना। इसकी वजह से भी आपके कानों के अंदर प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, टिनिटस की प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, जिसकी वजह से आपके कान जो होते हैं भारी भारी से हो जाते हैं, या फिर हियरिंग लॉस की भी प्रॉब्लम हो जाती है, सुनने में भी परेशानी आने लगती है, या सीटी बजना जैसे जैसी चीज़ों की भी परेशानी होने लगती है। अगर आपको थायराइड की प्रॉब्लम है तो थायराइड की वजह से भी ये प्रॉब्लम होता है, या फिर वैसे पेशेंट जिन्हें ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है और जब आपका ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है तब भी ये प्रॉब्लम्स आपको महसूस हो सकती है। नेक्स्ट है इसके स्ट्रेस, अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहते हैं, बहुत ज़्यादा टेंशन में भी लेते हैं, इससे भी हमारी बॉडी में हार्मोनल चेंजेस होते हैं, जिसकी वजह से इस तरह की सिम्टम्स आपको अपने कान में महसूस हो सकती है। तो चलिए अब हम इसके इलाज को समझ लेते हैं कि इसके लिए क्या क्या इलाज दिए जाते हैं। जो टिनिटस की जो प्रॉब्लम होती है कम्प्लीटली बेस्ड होता है आपके सिम्टम्स पे, आपके लक्षण पे।
डॉक्टर के पास जब आप जाते हैं तो डॉक्टर आपको अच्छे से एग्जामिन करते हैं, चेक करते हैं कि आपके कान के अंदर क्या फंगल इन्फेक्शन है या फिर किस तरह का सिचुएशन उन्हें दिखता है। उसके अकॉर्डिंग आपकी जो इलाज है वो किए जाते हैं। सबसे पहले आपके सिम्टम्स को पकड़ा जाता है कि किस कारण से आपको ये कान में परेशानी हो रही है। उस कारण के अकॉर्डिंग ही जो ट्रीटमेंट है वो दिए जाते हैं, जो इलाज है वो किए जाते हैं। अगर फंगल इन्फेक्शन की वजह से हो रखा है तो फिर हम फंगल इन्फेक्शन के अकॉर्डिंग दवाइयाँ चलाते हैं, या फिर अगर अदर कोई भी रीज़न होता है तो उसमें आपको ईयर ड्रॉप्स दी जाती है, पेन किलर दिया जाता है अगर आपको बहुत ज़्यादा दर्द है, कानों में दर्द रहती है या फिर सर में दर्द रहता है। अगर आपको फंगल इन्फेक्शन की प्रॉब्लम है तो उसके साथ साथ एंटी फंगल मेडिसिन आपको खाने के लिए भी दी जाती हैं। सो ये जो टिनिटस का इलाज होता है ये उसके कॉज जो कारण होते हैं उस पर डिपेंड करता है कि किन कारणों की वजह से आपके लक्षण हो रहे हैं, उसके हिसाब से ही इसका इलाज किया जाता है। तो एज ए डॉक्टर मैं आपको यही एडवाइस करूँगी कि अगर आपको कान में प्रॉब्लम है, जो लक्षण बताए गए हैं, फिर किसी भी तरह की आपको कान में प्रॉब्लम है, तो आप सेल्फ ट्रीटमेंट इसका ना करें या फिर किसी से ऐसे ही पूछ कर भी अपना इलाज नहीं करवाएं, क्योंकि जो कान होती है ये आप खुद से तो देख नहीं सकते हैं कि इसके अंदर में क्या क्या आपको प्रॉब्लम्स हो रखी हैं। आप बस उसके लक्षण को अनुभव कर सकते हैं। तो सिर्फ लक्षण अनुभव करने के बेसिस पे इलाज नहीं किया जा सकता है, उसको चेक करना बहुत ज़रूरी होता है कि कान के अंदर हमें क्या चीज़ें दिख रही हैं, क्या फंगल इन्फेक्शन है या फिर उसमें से मवाद आ रहा है या फिर क्या चीज़ें हैं, उसका एग्जामिन होना बहुत ज़रूरी होता है। तो एज अ डॉक्टर मेरी आपसे यही एडवाइस रहेगी कि आपको अगर कान में प्रॉब्लम है तो आपके नियरेस्ट जो भी ईएनटी स्पेशलिस्ट जो डॉक्टर होते हैं आप उनसे कंसल्ट करिए, उनसे एक बार ज़रूर चेक करवाइए एंड उनके बताए गए ट्रीटमेंट को ही आप फॉलो करिए। टिनिटस की प्रॉब्लम होती है कि बहुत जल्द ठीक हो जाती है, कोई ऐसी गंभीर प्रॉब्लम्स भी नहीं है, 10 से 15 दिन में आराम से ये ठीक हो जाता है। चलिए मैं आपको कुछ सावधानियां जरूर बता सकती हूँ जो आप सावधानियां बरत सकते हैं इस दौरान। है पहला कि अगर आपको ईयरफोन या हेडफोन पूरे पूरे दिन यूज़ करने की आदत है, नॉर्मली अगर आपको कान में किसी भी तरह की परेशानी नहीं है तब भी मैं आपको ये एडवाइस करूँगी कि आपको नहीं यूज़ करना चाहिए। ये हमारे कान के लिए अच्छा नहीं होता है। अगर आप ज़्यादा लाउड म्यूजिक सुनते हैं, समटाइम्स ओकेजनली इट्स ओके, बट रेगुलर बेसिस पे आप यूज़ नहीं करिए, ये आपके कान के लिए अच्छा नहीं होता है। बहुत सारे लोगों की आदत होती है कि ईयरबड लेकर और डीपली कान को क्लीन करने की, तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आपके कानों में मैल जमती है तो आप उसके से साफ जरूर करिए, बट उसे सुपरफिशियली करिए। आपको ईयरबड कान के अंदर तक नहीं डालनी चाहिए, इससे भी कानों में प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। नेक्स्ट है कि खान पान, यस आपको हेल्दी खान पान रखना चाहिए, इससे भी हमारे सेहत पे असर होता है, हमारे कानों पे भी असर होती है। तो गाइस ये थे आज की वीडियो, आई होप कि आपके लिए हेल्पफुल रहा। अगर यस तो डेफिनेटली लाइक दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर करिए ताकि उन्हें भी हेल्प मिल सके। आपके कोई क्वेश्चन हो तो डेफिनेटली आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तब तक के लिए बी हेल्दी एंड बी हैप्पी, बाय बाय।